बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पाकिस्तान गोट फार्मिंग में खुश आमदीद। उम्मीद है तमाम दोस्त बखैर वफियत से होंगे। आज हम जिस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं वो है गोट फार्म की फ्रेंचाइज बनाना, यानी कि गोट फार्मिंग की मुख्तलिफ छोटी छोटी फ्रेंचाइज बनाई जाएँ जिससे अपने जानवरों को आसानी से फ़रोख्त किया जा सके। दोस्तों, जिस तरह वारट, टेलीनार, जैज़, जोंग, मैकडोनल्ड, नादरा, ई-सौलत वगैरह अपनी मसनूआत या खिदमात को फ्रेंचाइज के ज़रिए फ़रोख्त करती हैं, फ़र्ज़ करें कि किसी देहात में अली अपने गोट फार्म में आला सेहतमंद बकरे तैयार करता है और फार्म में तैयारशुदा हर शरई ऐब से पाक होते हैं। अली इनकी बर वक्त वैक्सीनेशन करवाता है और अच्छी खुराक मुहैया करता है, लेकिन जो ही ईद उल अज़हा का मौका आता है तो मुख्तलिफ व्यापारी उसके फार्म का विज़िट करते हैं और उससे थोक में बकरे ख़रीदने की बात की जाती है। अली के ख्याल में उसको वो कीमत नहीं मिलती जिसका वो हकदार होता है। एक दिन अली को ख्याल सूझा कि क्यों ना वो बकरे उन व्यापारियों को फ़रोख्त करने के बजाय खुद शहर में जाकर फ़रोख्त करे। अली अपने बकरों को शहर ले आया और सेल पॉइंट पर अच्छा सा सेट बनाया। इस सेट में लोहे से एक आर्जी चारदीवारी बनाई गई, उसमें जानवर रखे गए और साथ ही तमाम जानवरों की अलग अलग हिस्ट्री शीट तैयार करके रखी गई। हर जानवर को एक मखसूस नंबर लगाया गया था जो कि जानवर के फार्म पर आते वक्त लगाया गया था। अली ने इस नंबर के तहत हर जानवर की उम्र, कीमत, सेहत, वज़न और कीमतें ख़रीद का इंदराज किया था कि ख़रीदार जिस जानवर को पसंद करके उसकी कीमत दरियाफ्त कर रहे, उस जानवर की हिस्ट्री शीट उसके सामने रख दी जाती। ख़रीदार उस हिस्ट्री शीट को पढ़कर बकरे के बारे में तमाम मालूमात जान जाता था। अली ने हर शीट पर अपने बकरे की ताज़ा तस्वीर भी लगाई थी ताकि गाहक को मुतमिन किया जा सके। अली को मालूम था कि मंडी सेल पॉइंट में जानवरों की कीमत फ़रोख्त में बहस की जाती है और बातों का गाजी मुनासिब कीमत पर जानवर ले जाता है और मंडी में जानवरों की फ़रोख्त के लिए कीमत का कोई मेयार मुकर्रर नहीं है। अली ने जब अपने फार्म के नाम से सेल पॉइंट पर सेट लगाया तो सेल पॉइंट पर रवायती व्यापारियों ने अपनी नापसंदीदगी का इजहार किया और अपने साथियों के साथ मिलकर शोर मचाना शुरू कर दिया कि फार्मी बकरे फ़रोख्त होने के लिए आए हैं। उन्होंने अली के स्टॉल को नाकाम करने के लिए ब्रायलर मुर्गी की मिसालें देना शुरू कर दी कि जिस तरह ब्रायलर मुर्गी के गोश्त का कोई जायका ताकत नहीं होती, बल्कि उसी तरह ये भी ब्रायलर बकरे हैं। और व्यापारियों ने बकरों की खुराक पर एतराज़ करना शुरू कर दिया कि इनको हराम खुराक के अज्जा से तैयार किया गया है जिससे उनकी कुर्बानी हराम है, इसलिए अली के स्टॉल से बकरे ना ख़रीदे जाएं। अली इस सूरत से बहुत दिल बर्दाश्ता हुआ और सोचने लगा कि यही व्यापारी उसके फार्म से बकरे कम कीमत में ख़रीदकर उन्हें मंडियों में ज़्यादा कीमत पर फ़रोख्त करते थे। अब चूँकि उसने ख़ुद फ़रोख्त करने का इरादा किया है तो इसकी मुखालफत की जा रही है। इस सूरत को सामने रखते हुए अली ने अपने फार्म के तारफ़ के लिए एक पैनाफ्लेक्स तैयार करवाया और तारफ़ बकरों की खुराक के बारे में तमाम तफसीलात लिखकर सेट के बाहर लगा दी और तमाम व्यापारियों को चैलेंज किया कि अपने और मेरे बकरों का सेल पॉइंट में मौजूदा वेटनरी डॉक्टर से मुआयना करवा लो। अगर मेरे बकरे बीमार, कमज़ोर साबित हो जाएं तो मैं कारोबार छोड़ दूंगा। इस बात पर व्यापारियों का वक्त चुप तो हो गया और खुशामदाना अंदाज में कहने लगा, अली साहब, हम सारे साल इस दिन का इंतज़ार करते हैं, अगर हमें इस मौके पर अच्छी कीमत ना मिले तो हम क्या करें और अपने बच्चों को क्या खिलाएं। व्यापारियों ने उसको जज्बाती करने की कोशिश की और कहा कि आप सेल पॉइंट में राइज कीमतों के मुताबिक जानवर फ़रोख्त करें और हमें भी करने दें।
व्यापारियों ने अली को बताया कि अगर आप वज़न के हिसाब से बेचने की कोशिश करेंगे तो ख़रीदार बिदक जाएगा, क्योंकि हमारे गाहक की नफ्सियात है कि महंगे जानवर खरीदकर तस्कीन महसूस करता है। अगर इसको मुनासिब कीमत का जानवर फ़रोख्त करें तो खरीदार शक करने लगता है कहीं इसको नाक़स जानवर तो फ़रोख्त नहीं कर दिया गया। ये बात अली की समझ में भी आ गई, इसलिए उसने व्यापारियों के मशवरे से 1000 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से कीमत बतानी शुरू कर दी, जिससे अली को अच्छा खासा मुनाफा मिला। व्यापारियों के साथ तनाज़ा होने की वजह से अली को अपने फार्म का तारुफ करवाने का मौका मिल गया और अली ने इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए मकामी लोगों को अगली ईद के लिए अपने फार्म का विज़िट करने की दावत दी और जानवर बुक करवाने की सहूलत दी और बज़रिया व्हाट्सएप नंबर मुंतखब जानवरों की गाहे बगाहे परवरिश की तस्वीर अरसाल करने लगा। अली ने गाहकों पर एतमाद कायम करने की गर्ज से उनसे इब्तदाई तौर पर कोई रकम वसूल न की। फार्म पर विज़िट के दौरान मकामी बंदों को भी फार्म पर मदऊ किया और फार्म का विज़िट करने वालों को अली के बारे में मुकम्मल इत्मीनान दिया गया कि बंदा खरा है, नस्लों से इस गांव का रहायशी है, अपनी ज़मीन पर फार्म है और फार्म में तमाम परवरिश खालिस अज्जा से सेहतमंद माहौल में की जाती है और जानवरों को कुदरती माहौल के मुताबिक परवान चढ़ाया जाता है। फार्म पर विज़िट करने वालों ने फार्म पर मौजूद बकरों को पसंद कर लिया और उनको रजिस्ट्रेशन के तौर पर नंबर दे दिए गए और अगली ईद पे ये जानवर आप ख़रीद सकते हैं। अगर इसी दौरान जानवर मर जाता है तो उनको मुतबादल जानवर मुहैया करेगा। अली ने जानवर की कीमत जानवर की मुंतकिली के वक्त वसूल करनी थी। दोनों अतराफ से इत्मीनान का इज़हार किया गया और अली ने बाकायदा फ्रेंचाइज के तौर पर कारोबार चलाने का फ़ैसला किया। यूं ही 1 साल मुकम्मल हुआ। जिन लोगों ने फार्म के विज़िट के दौरान जानवर बुक करवाए थे उनको इत्तला दी गई कि मकामी सेल पॉइंट पर आपके मुंतखब शुदा जानवर मौजूद हैं। फार्म पर 50 लोगों ने गाहे बगाहे विज़िट किया था और 25 जानवर बुक करवाए थे। अली इन 25 जानवरों को सेल पॉइंट ले आया और इजाफी तौर पर 20 जानवर और साथ ले आया। अली का सेल पॉइंट पर यह दूसरा साल था और पहले साल के मुकाबले में अली पर पुरएतमाद था और उसके जानवर अच्छी कीमत में फ़रोख्त होंगे। अली ने मुंतखब जानवरों को अलग रखा और उन पर फ़रोख्त हो गए का बैनर लगा दिया और सेल पॉइंट पर फ़रोख्त होने वाले जानवर अलग रखे, जिससे सेल पॉइंट में अलग तर्ज का स्टॉल लग गया और लोगों ने अपनी भरपूर दिलचस्पी का इज़हार किया। अली ने अपने स्टॉल के लिए दिहाड़ी पर पढ़े लिखे पैंट शर्ट में मबलूस अफराद को रखा जिनके ज़िम्मे मुख्तलिफ नौयत का काम था। अली ने इस मौके पर भी अगली ईद की बुकिंग का इंतज़ाम किया और कंप्यूटर के ज़रिए बुकिंग जारी रखी। अली के 50 बुक शुदा बकरों में से 30 बकरे ईद के दिन से पहले फ़रोख्त हो गए और बाकी ईद के 3 दिनों में फ़रोख्त हो गए। अली ने उनसे मार्केट में जारी कीमत वसूल की और जब खरीदारी जानवर ले जाने लगता तो अपनी तरफ से वंडा और चारा मुहैया कर देता, जिससे गाहक खुशगवार हैरत का शिकार हो जाता। पहले साल 50 जानवर की बुकिंग मिली थी जो अली ने डरते डरते मुकम्मल की कि कहीं लेने के देने ना पड़ जाएं, क्योंकि आला नस्ल के जानवर जो ईद पर फ़रोख्त होने से बच जाते हैं वो फार्मर के घाटे का सौदा साबित होते हैं। और अली ने सेल पॉइंट पर जो सेटअप बनाया था उस पर भी काफ़ी खर्चा हुआ था। जनरेटर का खर्चा, जानवरों का खर्चा, मुलाजमों की दिहाड़ी और खाने पीने का खर्चा, सिक्योरिटी के नाम पर पुलिस का खर्चा वगैरह वगैरह। पहले साल की निस्बत अली को अगली ईद उल अज़हा के लिए तवक्को से ज़्यादा बुकिंग मिली और 100 से 150 जानवर की बुकिंग करवा ली गई और मुतवक्का गाहकों के व्हाट्सएप नंबर, फेसबुक आईडीज़, पर्सनल एड्रेस नंबर दे दिया गया और फार्म पर विज़िट करने की सहूलत भी दे दी गई। जानवरों की बुकिंग के दौरान मुतवक्का गाहक का शनाख्ती कार्ड नंबर भी बुकिंग फॉर्म पर लिख लिया जाता और कीमत खरीद का खाना छोड़ दिया गया जो कि जानवर देते वक्त पूरा किया जाना था।
دوسرے سال علی نے اپنی متوقع گاہکوں کے لیے ایک نئی سہولت کا اعلان کیا کہ خریدار کو منتخب شدہ جانور فارم سے گھر پر بھیجا جائے گا اور خریدار اپنی سہولت کے مطابق بتائی گئی تاریخ کو مخصوصہ جگہ سے جانور وصول کر سکتا ہے اور موقع پر پیسے ادا کیے جائیں گے۔ اس طرح علی نے گوٹ فارمنگ کو ایک نئے جدید طریقے سے چلانے کا طریقہ ڈھونڈ لیا۔ اس طریقہ کار میں دونوں طرف سے مطمئن ہونا ضروری ہے۔ سب سے زیادہ اہم کام گوٹ فارمر کا ہے جو کہ لوگوں کو ایسا کرنے کی طرف مائل کرتا ہے اور مستقبل کو رکھتے ہوئے کچھ سرمایہ کرتا ہے، جیسے لوگوں کو فارم پر وزٹ کی دعوت دینا یا شہروں میں مخصوص جگہ پر خریداروں کو اکٹھا کر کے اپنے فارم کا تعارف کروانا وغیرہ۔ فارم کی بہتری کے لیے مختلف طریقے اختیار کیے جا سکتے ہیں۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ سب کام ایک طریقہ کار کے تحت کیے جائیں۔ اس طریقے سے 5 سال کے اندر اس کام کو اتنا بڑھایا جا سکتا ہے کہ جانور کی پیدائش سے پہلے ہی آپ کے پاس جانوروں کی بکنگ موجود ہوگی۔ لیکن شرط صرف یہ ہے کہ گاہک کا اطمینان لازمی ہے۔ گاہک کو اس بات کا یقین دلانا بہت ضروری ہے کہ وہ جس فارمر سے ڈیل کر رہا ہے وہ اس کو دغا نہیں دے گا، اور فارمر اپنے گاہکوں سے یہ یقین دہانی چاہے گا جس جانور کی خریداری کی اس کو یقین دہانی کروائی جا رہی ہو وہ مناسب قیمت پر خرید لے گا۔ اس طرح فارمر اور گاہک کے درمیان ڈیل ہونا فارمر جانوروں کی پرورش مکمل اطمینان سے کر سکے گا اور خریدار کو جانور خریدنے، جانور کے ناقص ہونے، مناسب قیمت خرید، سیل پوائنٹ پر خجل خواری سے نجات مل جائے گا اور مقررہ وقت پر جانور اس کو مہیا کر دیا جائے گا۔ تو جی دوستو، امید ہے آپ کو آج کی پوسٹ پسند آئے گی۔ دوستوں سے گزارش ہے کہ گوٹ فارمنگ کو بطور فرنچائز کیسے چلایا جا سکتا ہے، اس بارے میں اپنی معلومات بھی شیئر کریں۔ ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور اپنے تجربات ہمارے ساتھ بھی کمنٹ کیجیے گا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔ Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.